अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इस्लाम एंड फैक्ट्स। दोस्तों, आज की हदीस बयान करने से पहले अपनी अनाउंसमेंट रिपीट करना चाहता हूँ कि हर जुम्मा के दिन जो खुतबा जुम्मा हुआ करेगा वो इस चैनल पर लाइव नशर किया जाएगा ताकि आप सब लोग उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। इसके बाद बढ़ते हैं हमारी आज की हदीस की तरफ। आज की हमारी हदीस है सही बुखारी की हदीस नंबर 6224 यानी कि 6224, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से किसी शख्स को छींक आए तो उसे कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। और उसके साथ जो शख्स हो, जो उसका साथी या उसका भाई हो, उसको कहना चाहिए या रहमकुल्लाह, यानी अल्लाह तुम पर रहम फरमाए। इस पर उस छींकने वाले को जवाब देना चाहिए यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम, यानी अल्लाह तुम्हें हदायत दे और तुम्हारे अमाल सवारे। जी तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की हदीस। मज़ीद हदीस को जानने के लिए, सीखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक़्त पहुँचती रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।